नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम नीतू है। मैं उत्तर प्रदेश मऊ जिले की रहने वाली हूँ। आज मैं बात करने जा रही हूँ गैल्वेदा के शानदार प्रोडक्ट के बारे में, जिसका नाम है कफ एंड कोल्ड सिरप। जो सामान्य सर्दी खांसी कई प्रकार की समस्याएं हो रही हैं, जैसे छींकाना, बहती नाक, गले में खराश। तो दोस्तों, अब आपके पास है कफ एंड कोल्ड सिरप, जो गले की खराश में कारगर है, फास्ट रिलीफ देता है। दवा लेने के बाद आलस व सुस्ती नहीं आती है। तो दोस्तों, आज ही मंगाएं गैल्वेदा के शानदार प्रोडक्ट, जिसका नाम है कफ एंड कोल्ड सिरप। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक। जय गैल्वे, जय भारत।